तो दोस्तों मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं कि आपके अगर एंड्रॉयड मोबाइल में कीबोर्ड्स में अगर आप जो है तो साउंड लगाना चाहते तो कैसे लगा सकते हैं। मैं आपको इसी वीडियो में पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, समझाऊंगा। उसके लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ अपने कीबोर्ड में जो है तो एक सेटिंग को कर लेना है। जैसे आप इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो जो है तो ऑटोमेटिक ही साउंड एंड वाइब्रेशन होने लगेगा। तो सारा कुछ मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में प्यारा सा कमेंट करें। और अगर आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करना चाहते हैं तो दिख रही स्क्रीन पर इंस्टाग्राम आईडी तो जाके फॉलो भी कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो। तो मैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पर आ चुका हूँ। तो यहाँ से मैं मैसेज वाले पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक कर देने के बाद यहाँ स्टार्ट चैट पर क्लिक करता हूँ। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर जो भी कुछ मैं लिखता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं जो है तो आवाज़ नहीं आ रही। तो अगर आप भी आवाज़ लगाना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है तो इस सेटिंग वाले पर क्लिक कर देना है। सेटिंग वाले पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ से देख सकते हैं परफॉर्मेंस, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। परफॉर्मेंस वाले पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लेना है। स्क्रॉल डाउन कर लेने के बाद साउंड एंड कीपैड्स, तो यहाँ से आपको इस वाले को ऑन कर देना है। जैसे आप इसको ऑन कर देंगे तो यहाँ से जब भी आप कुछ भी लिखेंगे तो यहाँ से साउंड आएगा। तो चलिए मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ से जो है तो मैंने साइलेंट किया हो तो इसीलिए नहीं दिखा रहा। तो यहाँ से आप चलिए ये देख सकते हैं जितना भी आप लिख चाहेंगे तो यहाँ से जो है तो आपका साउंड बोलेगा, यानी जो भी आप मोबाइल में टच जितनी बार करेंगे तो साउंड करेगा आपका मोबाइल। तो ऐसे ही आपको दोस्तों बस सही थी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में प्यारा सा कमेंट करें। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।